हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप देख सकते हैं आज कितनी बारिश हुई है। रात में कुछ मौसम बहुत ज़्यादा बारिश हुई तो अभी गंदा ही गंदा हो गया पूरे में। देख सकते हो आप लोग। और अभी भी बूंद आ रही है छोटी छोटी। मतलब ज़्यादा बारिश अच्छी नहीं लगती। बारिश हो जाए और फिर बंद हो जाए तो वो अच्छी लगती है। अब ये लगा धीरे धीरे, फिर आ रहा फिर जा रहा, मज़ा नहीं आता इस बारिश में। दोस्तों, मेरी वीडियो पूरी देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और मेरे वीडियो को फुल वॉच करना। थैंक यू। शेयर भी करना भाई। बस ये बारिश ना हो। और वैसा तो मौसम अच्छा लग रहा क्योंकि इस रात में जो बारिश हुई धुआंधार, वो आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा बारिश हुई। और अभी जो मौसम है अच्छा लग रहा, बट जो बारिश है यार, मज़े नहीं आ रहा इस बारिश के कारण। कहीं निकल नहीं पा रहे घर से। अभी अभी थोड़ी कम हुई है, अभी फिर ज़्यादा हो जाएगी। मैं तो गया भी नहीं। अभी जहाँ मुझे जाना था, राजगढ़ पे जाना था, मैं जा भी नहीं पा रहा इस बारिश के कारण। बेचारे पड़ों को भी ठंड लगाई। हेलो, वीडियो बना दे। भूखा है साला, उसे भी थोड़ी और पानी डालने। ले तू भी ऐस कर। दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में ना थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई यार। मेरे यूट्यूब चैनल में कॉपीराइट स्ट्राइक आ गया तो क्या डाउन हो गया चैनल। अब उतनी वीडियो नहीं चलती जितनी पहले चलती थी। मैंने खुद गलती की यार। मैंने पहले ना टाइम नहीं मिला तो मैंने डाउनलोड करके वीडियो डाल दी यार। मुझे पता नहीं था कि इससे क्या हो जाएगा, बट मैं सोच रहा हूँ कि ना अब गलती को सुधार लूँ, वीडियो डालूँ अब डेली, तो शायद सही हो जाए, उठ जाए दोबारा, चैनल ग्रो होने लगे। पहले मेरा बहुत जल्दी ग्रो हो गया था। 1,000 सब्सक्राइब न्यू ने थोड़े से दिनों में हो गए थे। अब जब से चैनल मेरा डाउन हुआ तब से वीडियो नहीं चल रही, बहुत कम वीडियो चल रही हैं। और मतलब जब वीडियो नहीं चलती तो डालने का मन नहीं होता कि रहने दो, अब नहीं डाल रहा है। पर यार जब कर रहे काम तो करना चाहिए ढंग से, है कि नहीं भाई। इसलिए मैंने सोचा यार करने लगो, धीरे धीरे करते रहेंगे, डालते रहेंगे तो शायद कुछ उम्मीद मिल जाएगी। वैसे तो बहुत कम उम्मीद है मुझे कि मेरे यूट्यूब चैनल में मुझे कुछ मिल मैं कुछ कर पाऊँगा। और जब से यूट्यूब चैनल खुला है ना, तब से मेरा दूसरी चीज़ में मन भी नहीं लगता। बस वीडियो डालता रहता हूँ कभी कभी। एक मंथ डाल देता हूँ डेली, 2 मंथ नहीं डाला, ऐसा काम करता हूँ मैं ज़्यादातर यूट्यूब पे। अब डेली करूँगा क्योंकि जो हमारे साथ में हमने दो लोगों ने यूट्यूब चैनल बनाए थे, मैंने और मेरी बुआ ने, उनका मोनेटाइज हो गया चैनल। तो अब मुझे भी यार उम्मीद है कि मैं करूँ जल्दी तो मेरा भी हो जाए। तो पढ़ने में तो मैं वैसे ही गधा हूँ। मैं पढ़ने में कभी मेरा मन नहीं लगता भाई लोग, कभी नहीं। छोटे से ही मैं गधा हूँ पढ़ने में। बहुत से लोग मेरे गांव की भी वीडियो देख रहे होंगे, वो भी सोचेंगे कि हाँ ये तो सही बोल रहा, क्योंकि मैं पढ़ने में गधा हूँ, मैं पढ़ता नहीं हूँ। और अब तो और बड़ा हो गए तो यूट्यूब चैनल खोल लिया तो अब तो बिल्कुल ही नहीं पढ़ने में मन। इसलिए सोच रहा हूँ कि अब यार जो पढ़ने में मन नहीं है तो कम से यही कर लूँ काम, है कि नहीं। ये आपके बिना नामुमकिन नहीं है। अगर आप साथ नहीं दोगे, अगर आप मेरी वीडियो को फुल नहीं देखोगे तो मैं अकेले नहीं कर पाऊँगा। आप लोग अगर मेरी हेल्प करोगे, मेरी वीडियो फुल देखोगे, मेरा वॉच टाइम पूरा कर। हाँ, सब्सक्राइब मेरे हो गए 1,000 से ज़्यादा हो गए। बस वॉच टाइम की ज़रूरत है मुझे। वॉच टाइम हो जाए तो फिर मेरा भी चैनल मोनेटाइज हो जाएगा।